खासी जंगल, जिसे खासी हिल्स के नाम से भी जाना जाता है, भारत के मेघालय राज्य में स्थित एक अद्वितीय और जैव विविधता से भरपूर क्षेत्र है। यह पूर्वी हिमालय की पहाड़ियों का एक हिस्सा है और अपनी हरी भरी पहाड़ियों, घने जंगलों, झरनों और जीवित जड़ पुलों के लिए प्रसिद्ध है। यह क्षेत्र खासी जनजाति का घर है, जिनकी संस्कृति और परंपराएं प्रकृति के साथ गहराई से जुड़ी हुई हैं। खासी जंगल विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों और जीवों का समर्थन करता है, जिसमें स्थानिक प्रजातियां भी शामिल हैं जो दुनिया में कहीं और नहीं पाई जाती हैं। यहाँ विभिन्न प्रकार के ऑर्किड, रोडोडेंड्रॉन और औषधीय पौधे पाए जाते हैं। खासी जंगल अपनी असाधारण वर्षा के लिए भी जाना जाता है, जिसमें चेरापूंजी और मौसिनराम जैसे स्थान शामिल हैं, जो पृथ्वी पर सबसे अधिक वर्षा वाले स्थानों में से है। इस भारी वर्षा के कारण पूरे क्षेत्र में कई झरने और नदियां बहती हैं, जो प्राकृतिक सुंदरता को बढ़ाती हैं। पर्यटकों के लिए खासी जंगल ट्रैकिंग, कैंपिंग और प्राकृतिक सुंदरता का आनंद लेने के लिए एक शानदार गंतव्य है। जीवित जड़ पुल, जो पेड़ों की